न यावद् उमानाथ पादारविन्दं भजन्ति हि लोके परे वा नराणां न तावत् सुखं शान्तिसन्तापनाशं प्रभो सर्वभूताधिवासम् हे उमापति जब तक आपके चरण कमलों को मनुष्य नहीं भजते, तब तक उन्हें ना तो इस लोक और परलोक में सुख शांति मिलती है और ना उनके संतापों का नाश होता है अतः हे समस्त जीवों के हृदय में निवास करने वाले तथा सब प्राणियों के निवास स्थान प्रभु प्रसन्न होइए और लॉर्ड ऑफ उमा So long as men worship not your lotus feet, neither in this world nor in the next is there any happiness for them, nor peace of mind, nor cessation of their miseries. Have mercy, Lord, who dwell in the hearts of all creatures and are abode of all.